everyone, welcome back to my channel nisha's pathshala. nisha's pathshala. जैसा कि आप सब ने स्टार्टिंग में देख ही लिया होगा, कितनी सारी साउंड्स बनाई थी ना निशा मैम ने। तो बताओ मुझे आज हम क्या लर्न करेंगे? Yes, you are very much correct. Today we will learn about sound of animals and birds. लेकिन उससे पहले what you have to do, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलो अब हम करते हैं स्टार्ट। क्या करेंगे स्टार्ट? साउंड ऑफ एनिमल्स एंड बर्ड्स। Let's start. So kids, you have to make all these sounds with Nisha ma'am. Let's start. ये किसकी साउंड है? ये किसकी साउंड आ रही है? Let's make it. Oh my God, ये तो कैट की साउंड है। किसकी साउंड है? कैट की साउंड है। Let's once again make it. This is sound of cat. किसकी साउंड है ये? कैट की साउंड है। अरे ये किसकी साउंड है? ये तो हमेशा हम बाहर अपने घर के बाहर सुनते रहते हैं ना। Let's make this sound with me. किसकी साउंड है ये? Let's recognize it. किसकी साउंड है? बताओ बताओ। Yes, you are very much correct. This is sound of dog. This is sound of dog. I am king of forest. मैं जंगल का राजा हूँ। Kids, let's make this sound with me. मैं जंगल का राजा हूँ। I am king of forest. मैं सबको खा जाऊंगा। ये किसकी साउंड है? Yes, देखो तो ये king of forest की साउंड है। ये तो king of forest की साउंड है। मुझे तो बहुत डर लग रहा है ये साउंड सुन के। king of forest means lion। ये तो lion की वॉइस है। ये तो lion की साउंड है। roaring, roar करता है lion। quack, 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 quack. Let's make it. Quack, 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 quack. ये किसकी साउंड है? किसकी साउंड है? ये किसकी साउंड है? Quack, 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 quack. Let's make this sound. Quack, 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 quack. ये तो किसी की साउंड है, बट ये किसकी साउंड है? Yes, you are very much correct. This is sound of duck. किसकी साउंड है ये? This is sound of duck. Quack, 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 quack. This is sound of duck. Cow, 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 cow. Kids, let's make this sound together. Cow, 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 cow. ये किसकी साउंड है? ये किसकी साउंड है? Cow, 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 cow. किसकी साउंड है? किसकी साउंड है ये? Yes, you are very much correct. This is sound of crow. किसकी साउंड है? Crow की साउंड है। Crow कौन से कलर का होता है? Black? Yes, very much correct. Black color. अब हम ये वाली साउंड को लिसन करेंगे। देखो तो कितनी लाउडली आ रही है ये साउंड। ये किसकी साउंड है? ये किसकी साउंड है? ये तो बिग एंड फैट एनिमल की साउंड है। ये तो बिग एंड फैट एनिमल की साउंड है। बिग एंड फैट एनिमल कौन सा होता है? यस, यू आर वेरी मच करेक्ट। एलिफेंट। ये तो एलिफेंट की साउंड है। ये तो एलिफेंट की साउंड है।
ये तो बिग वाले एलिफेंट की साउंड है। नाउ किड्स, हम ये वाली साउंड सुनते हैं। ये कौन से एनिमल की साउंड है? देखो तो कितनी लाउडली आ रही है। ये पता है कौन से एनिमल की साउंड है जो वन ट्री से दूसरे ट्री जंप करता है, वन ट्री से दूसरे ट्री जंप करता है? कौन सा एनिमल ट्रीज पे जंपिंग करता है? यस, यू आर वेरी मच करेक्ट। ये तो मंकी की साउंड है, ये तो मंकी की साउंड है, ये तो मंकी की साउंड है। नाउ किड, दिस इज एक्टिविटी टाइम। अब हम एक एक्टिविटी करेंगे। इन दैट एक्टिविटी व्हाट यू हैव टू डू, मैम एक साउंड प्ले करेंगी, आपको वो वाली साउंड रिकॉग्नाइज करनी है। कौन से एनिमल की साउंड है आप और मैं मिलकर रिकॉग्नाइज करेंगे और फिर आपको मैम को बताना है ये कौन से एनिमल या फिर बर्ड की साउंड है। चलो चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। सुनो सुनो, मैं भी सुन रही हूँ, आप भी सुनो। किसकी साउंड है? किसकी साउंड है? किसकी साउंड है? यस, यू आर वेरी मच करेक्ट। ये तो बहुत ही इजी था। ये तो डक की साउंड है, ये तो डक की साउंड है। सुनो सुनो, ये किसकी साउंड है? ये तो किसकी साउंड है? किसकी साउंड है ये? यस, दिस इज करेक्ट आंसर। ये तो कैट की साउंड है। ये किसकी साउंड है? मुझे तो बहुत डर लग रहा है ये साउंड सुन के। ये किसकी साउंड है? यस, यू आर वेरी मच करेक्ट। ये तो किंग ऑफ फॉरेस्ट, लायन की साउंड है। हटाओ इस साउंड को, मुझे तो बहुत डर लग रहा है। ये तो बहुत ही इजी साउंड है। ध्यान से सुनो सुनो सुनो, ये तो इसकी साउंड है, ये तो इसकी साउंड है। यस, यू आर वेरी वेरी मच करेक्ट। ये तो क्रो की साउंड है, ब्लैक ब्लैक क्रो की साउंड है। ये तो ब्लैक ब्लैक क्रो की साउंड है। वेरी गुड किड्स, आपने तो सारी की सारी साउंड बहुत अच्छे से रिकॉग्नाइज की। वेरी गुड किड्स, वेरी नाइस। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी भी लगी होगी और इस वीडियो में आप लोगों ने मस्ती भी की होगी। अगर ऐसी ही मस्ती निशा मैम के साथ करनी है तो हमें क्या करना है? हमें फटाफट इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर अभी तक नहीं किया तो जल्दी से जाओ, नीचे सब्सक्राइब का बटन प्रेस करो और ये वीडियो को शेयर भी कर देना ताकि आपकी तरह और सारे बच्चे भी मस्ती कर सके और साउंड ऑफ एनिमल्स एंड साउंड ऑफ बर्ड्स सीख सके। बाय बाय, आज के लिए बस इतना ही। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। एंड यस, कीप स्माइलिंग ऑलवेज, कीप स्माइलिंग ऑलवेज। बाय, टेक केयर।